Hi everyone, good evening and welcome to An Academy Live in TA UGC Net with AKS Rasveer. So guys, clear hai audio video as well? Hariam, on comment box please. Good evening everybody. यस गाइज, गुड इवनिंग। एंड या बहुत सारे स्टूडेंट्स ऑलरेडी मुझे ज्वाइन कर चुके हैं। सो लिटरेचर रिसर्च पूनम, आबिश, लक्ष्मी, डान सिंह, लवर, शिवांगी एंड लीड्स ऑफ लिटरेचर, सुति, कोमल शर्मा एंड हार्दिक, प्रीति शर्मा। गुड इवनिंग एवरीबडी एंड यू आर मोस्ट वेलकम गाइज। सो दिस इज ऑफिशियल यूट्यूब चैनल ऑफ अन अकेडमी। Guys, in today's class, as you can see the title of the class, I'm going to discuss with you 2019 December paper, and this is part 4th. Guys, मैंने already 3 classes ली हैं 2019 के paper के ऊपर, and this is a class on paper analysis. And you must knowing guys कि अगर आपने वो videos नहीं देखे, so at least yes, do watch those other videos कि जिनको आपने miss किया है, जरूर watch कीजिएगा. And for free classes, you can also join me on an Academy application. How to join me on an Academy app? So just guys, install an Academy, the learning application from Google Play Store. Then later on, sign in on an Academy application. And then use code Rasveer Live to unlock free plans. And by searching my name, Ankit Kumar Sahu Rasveer on an Academy, you can just click me on follow. And then guys, every day you will get free classes on an Academy too. Or guys, agar every day classes nahi milti, so yes, you can watch a number of recorded classes ki jo free special classes hai. And guys, if you want to purchase our paid courses, so then you are most welcome. For all the 10 units, 1 to 10 units guys, we have paid courses. Awesome courses, complete courses guys, with crash course, practice course, everything on an Academy platform. So do not forget to use code Rasveer Live and enjoy our free classes and paid classes as well as yes guys, for paper 1, 2, both papers ke liye guys aapko classes mil jayengi, paper 1 and as well as paper 2. So, आज ही ज्वाइन कीजिए एन अकेडमी पर और एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिए और एंजॉय कीजिए। वन मोर इंफॉर्मेशन गाइज, और ये वंडरफुल इंफॉर्मेशन है फॉर एवरी सिंगल यूजीसी नेट एस्पिरेंट गाइज, अन अकेडमी एक्सेलरेट प्रोग्राम। एंड इन दिस प्रोग्राम यू हैव चांस टू विन एट गाइज अप टू 100% स्कॉलरशिप for an Academy plus subscription. Guys, अगर आपका ड्रीम है कि yes, you want to prepare, you want to join classes, so guys, इसमें participate कीजिए, और अगर आपने अच्छा स्कोर किया, so then your chance to win 100% scholarship on 1 year subscription, guys, बिल्कुल आपके लिए हो जाएगा, और really wonderful plan है ये आप सबके लिए guys. And when it is going to be held? So guys, answer hai Sunday 4 to 5 PM, and this is based on paper 1. For more detail guys, ye aap dekh sakte hain ki terms and conditions bhi hai iski. So yeah, aap terms and condition ke go through kijiye, and then guys, you may enroll in this program. Now guys, yes, proceeding towards today's class. और आज की क्लास में गाइज मैंने आपको बताया था कि दिसंबर 2019 का पेपर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। प्रीवियस क्लास में गाइज मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस किए थे। नाउ गाइज, अब यहां से क्वेश्चंस को डिस्कस करना है। दिस इज द वेरी फर्स्ट वन क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन गाइज। विच ऑफ द फॉलोइंग पीरियड्स ऑफ इंग्लिश लिटरेचर इज ऑल्सो कॉल्ड प्यूरिटन इंटरगनम गाइज। कौन सा ऐसा पीरियड है कि जिसे हम प्यूरिटन इंटरगनम के नाम से भी जानते हैं इन हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर? नियो क्लासिकल, कैरोलिन एज, रेस्टोरेशन, कॉमनवेल्थ पीरियड और एनीथिंग एल्स गाइज।
सो यस यू मे सेलेक्ट करेक्ट वन आंसर प्लीज हरी अप गाइस। अच्छा ओके गाइस यस, और कोविड भी चल रहा है तो प्लीज आज अपना ख्याल भी रखिएगा आप सब लोग, है ना। यस करेक्ट आंसर, फॉलोइंग पीरियड्स ऑफ इंग्लिश लिटरेचर इज ऑल्सो नोन एज प्यूरिटन इंटरग्नम। करेक्ट आंसर ऑफ दिस वन क्वेश्चन इज कॉमनवेल्थ पीरियड गाइज। ओके यस कॉमनवेल्थ पीरियड इसका करेक्ट आंसर है, और इसको दोस्तों थोड़ा सा ऐसे देख लीजिए प्लीज। यस मैं आपको बताता हूं, ऐसे देखिए नियो क्लासिकल पीरियड। सो गाइज नियो क्लासिकल पीरियड 1662, 1662 गाइज यस 1798 के पीरियड को आप नियो क्लासिकल पीरियड कहते हैं। कैरोलिन टाइम पीरियड गाइज, सो कैरोलिन टाइम पीरियड यानी चार्ल्स फर्स्ट वाला पीरियड, सो स्टार्ट फ्रॉम वेयर 1625 टू यस 1649। रेस्टोरेशन टाइम पीरियड गाइज, सो 1662 1700 एग्जैक्टली गाइज ये होता है। देन कॉमनवेल्थ पीरियड, सो दिस इज नोन फ्रॉम 1649 टू 1660, और यही पीरियड गाइज कॉमनवेल्थ पीरियड जब ओलिवर क्रॉमवेल एंड देन लेटर ऑन रिचर्ड क्रॉमवेल, सो दीज टू वॉज देयर। सो गाइज दिस पीरियड इज ऑल्सो नोन एज प्यूरिटन इंटरग्नम। ये गाइज आपके एग्जाम का पार्ट है। सो आई थिंक यू गॉट करेक्ट वन आंसर, और अगर आपको गाइज करेक्ट आंसर मिल गया तो बहुत ही अच्छी बात है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन इज विच टू ऑफ द फॉलोइंग वर्क्स वर पब्लिश्ड आफ्टर 1947। गाइज कौन से वर्क है जो 1947 के बाद पब्लिश हुए थे। द डार्क रूम, संपत, अ प्रिंटर ऑफ मालगुडी, देन सेवन समर्स, द बिग हर्ट। सो गाइज चूज कीजिएगा करेक्ट आंसर हरी अप करके प्लीज। चूज करेक्ट वन आंसर प्लीज हरी अप। यस गाइज करेक्ट वन आंसर ऑफ दिस वन क्वेश्चन इज, दिस इज करेक्ट वन आंसर गाइज, विच टू ऑफ द फॉलोइंग वर्क्स वर पब्लिश्ड आफ्टर 1947। बेसिकली यहां पर क्या होना चाहिए था गाइज, एक चीज होनी चाहिए थी इस क्वेश्चन में कि जो यहां पर आपके लिए क्या मिलना था गाइज, यहां पर आपको मिल जाने थे और थोड़ा सा कॉम्बिनेशन वाले ऑप्शन, क्योंकि टू वाला है ना इसलिए थोड़ा सही से मैं स्किप कर सकता हूं, है ना गाइज। यस स्किप कर देना ही ठीक है, बिकॉज यहां पर टू है ही नहीं, टू वाली बात हो रही है। बट गाइज यू कैन सी द डिटेल की, मैं आपको डिटेल शो कर देता हूं, वहां पर थोड़ा सा मिस्टेक है बट यू कैन सी द डिटेल। मिस्टर संपत गाइज है ना, क्योंकि यहां पर क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है कि 1947 के बाद, है ना गाइज। यस वर पब्लिश्ड आफ्टर 1947, तो गाइज यहां पर देख लीजिए 1947 के बाद कौन कौन से पब्लिश हुए, 1947। सो गाइज दिस इज मिस्टर संपत द प्रिंटर ऑफ मालगुडी, ये 1949 में आता, तो एक गाइज ये वाला हो गया ठीक है। देन द डार्क रूम गाइज, ये डार्क रूम को देख लीजिए, द डार्क रूम दिस इज ऑल्सो अ नॉवल बाई हूम, सो गाइज दिस इज बाई यस आर के नारायण, और गाइज ये तो इसके पहले ही आया था। सेवन समर्स, सो दिस इज 1951। देन द बिग हर्ट, सो 1945। सो करेक्ट वन आंसर गाइज आपके लिए दो बन जाता है, सेवन समर्स एंड मिस्टर संपत, दीज आर द टू गाइज वर्क की जो 1947 के बाद पब्लिश हुए थे। यहां पर गाइज आपके लिए क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट रोल पड़ेगा, ओके मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर आपके लिए प्ले करता है ठीक है। कई बार गाइज और मैंने क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर के लिए आपको बहुत सारी गाइज टेक्निक्स सिखाई थी। इन पैराडाइज लॉस्ट मिल्टन इनवोक्स हिज हेवनली म्यूज यूरेनिया एट द बिगिनिंग ऑफ विच टू बुक्स, बुक वन देन बुक फोर्थ बुक नाइन्थ बुक सेवेंथ। सो गाइज राइट कॉम्बिनेशन के लिए प्लीज चूज कर लीजिएगा राइट वन कॉम्बिनेशन हरी अप करके गाइज। यस चूज राइट कॉम्बिनेशन प्लीज।
हरी अप गाइज, यस हाफिज आर रहमान, शीतल कुमारी एंड मनीषा देन सचिन। वाओ ग्रेट गाइज, यू ऑल आर डूइंग गुड जॉब। ओके गाइज, सो करेक्ट वन आंसर, यस गाइज करेक्ट वन आंसर इज दिस वन। फर्स्ट वन इज द करेक्ट वन आंसर गाइज। इन बुक, विच वन गाइज? बुक फर्स्ट एंड इन बुक, यस गाइज सेवेंथ। देर आर टू बुक्स की जहां पर आपको गाइज इनवोकेशन मिल जाएगा, इनवोकेशन ऑफ म्यूज यूरेनिया गाइज, है ना? आपको पता है कि जब भी जो भी एपिक्स लिखे जाते हैं, सो एपिक कन्वेंशंस में गाइस इंपॉर्टेंट होता है, दिस इज द इंपॉर्टेंट थिंग, इनवोकेशन, है ना गाइस? यस, इनवोकेशन इज इंपॉर्टेंट थिंग इन एपिक। सो पैराडाइज लॉस्ट में गाइस आपको मिलेगा, यस यूरेनिया को इन्होंने इन्वोक किया है। इन्वोक मतलब आवाहन करना गाइस, ओके? सो दैट कि मतलब कोई ग्रेट वर्क को, जैसे हम लोग श्री गणेशाय नमः एंड ऑल करते हैं, सो दिस इज अ काइंड ऑफ पैटर्न। सो एपिक पैटर्न में गाइज इसको शामिल किया जाता है कि यस इनवोकेशन इज मस्ट इन द एपिक वर्क। ओके, सो करेक्ट आंसर इज फर्स्ट एंड फोर्थ। सो गाइज ए ऑप्शन आपके लिए करेक्ट है, ये वाला ऑप्शन राइट कॉम्बिनेशन के साथ है। द नेक्स्ट वन इज द की फिगर इन द डेवलपमेंट ऑफ ब्रिटिश कल्चरल स्टडीज आर रिचार्ड होगार्ट, रैमंड विलियम्स, स्टुअर्ट हॉल एंड लॉरेंस ग्रॉसबर्ग। सो राइट कॉम्बिनेशन के लिए गाइज यस चूज कर लीजिए। इन एनटीए एग्जाम गाइज जो सबसे ज्यादा क्रिटिकल चीज है, व्हाट इज दैट? सो पहले गाइज वन टू थ्री एंड फोर ऑप्शन, एंड देन गाइज आफ्टर दैट फिर एक बार फोर ऑप्शन, वन टू देन थ्री एंड देन फोर गाइड्स। ये सबसे ज्यादा समझ लीजिए क्रिटिकल पार्ट हो सकता है, बिकॉज़ जो श्योरिटी जो है गाइड्स वो श्योरिटी नहीं रह पाती। वाओ ग्रेट गाइड्स एंड यस ग्रेट ग्रेट गाइड्स, सी ऑप्शन मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट सिलेक्टेड। करेक्ट आंसर इज गाइड्स यस थर्ड इज करेक्ट वन आंसर गाइड्स। जब हम बात करते हैं ना ब्रिटिश कल्चरल स्टडीज की गाइड्स, सो ब्रिटिश कल्चरल स्टडीज रिचार्ड होगार्ट प्लेड प्रोमिनेंट रोल, रैमंड विलियम्स यस गाइस प्लेड प्रोमिनेंट रोल, स्टुअर्ट हॉल यस प्लेड प्रोमिनेंट रोल। रैमंड विलियम्स गाइस मार्क्सिस्ट भी हैं, याद रखिएगा, है ना? यस मार्क्सिस्ट भी हैं, नियो मार्क्सिस्ट में कंसीडर करते हैं हम लोग। लॉरेंस ग्रॉसबर्ग इनका कोई रोल नहीं है। एंड गाइस कल्चरल स्टडीज के बेसिक पैसेज में जब भी हम बात करते हैं ना गाइस, यस कल्चरल स्टडीज, द बर्मिंगहम इंस्टीट्यूट एंड CCCS की जैसे ही बात करते हैं, सो रिचार्ड होगार्ट, रैमंड विलियम्स, स्टुअर्ट हॉल एंड यू नो गाइस उनका क्या नाम है, एंटोनियो ग्रामसी। सो ये फिगर बहुत प्रोमिनेंट है जो आपके लिए आ ही जाते हैं ना। यस करेक्ट वन आंसर। एडमिट कार्ड एंड ऑल के लिए कोई न्यूज नहीं है गाइस, बस चल रहा। गिवेन बिलो आर टू स्टेटमेंट्स, वन इज लेबल्ड एज अशर्शन, अनदर वन इज रीजन। सो गाइस अशर्शन और रीजन को देख लीजिए। डायलेक्ट्स आर ब्रेड सॉरी गाइस, डायलेक्ट्स आर ब्रॉड रेंज ऑफ यस सोशल एज वेल एज रीजनल वेराइटीज। गाइस ब्रेड नहीं है ये, BROAD, ब्रॉड रेंज ऑफ सोशल एज वेल एज रीजनल वेराइटीज। अ डायलेक्ट डिस्क्राइब्स वेरिएशंस नॉट ओनली एट द फोनोलॉजिकल लेवल बट ऑल्सो एट द लेवल ऑफ टेक्स्ट एंड सिंटैक्स। सो करेक्ट आंसर इसका गाइज कौन सा हो सकता है? बोथ आर करेक्ट, और ए एंड आर बोथ आर करेक्ट बट नॉट करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ए, ओके? या फिर दोनों गलत है गाइज, प्लीज चूज कीजिए जल्दी से। यस हरी अप गाइज, चूज कर लीजिए। ग्रेट, जबरदस्त, गुड गाइस। ओके गाइस, करेक्ट वन आंसर ऑफ दिस वन क्वेश्चन इज सेकेंड वन गाइज, बोथ आर ट्रू बट नॉट करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ए। वाई गाइज? सी,
डायलेक्ट्स आर ब्रॉड रेंज ऑफ सोशल एज वेल एज रीजनल वेराइटीज। कई जब हम डायलेक्ट की बात करते हैं, जैसे हिंदी इज अ लैंग्वेज, ओके, जैसे गाइज ये हिंदी एक लैंग्वेज है, ओके, एंड लाइक राजस्थानी, हरियाणवी एंड गाइज ब्रज, भोजपुरी, अदर लैंग्वेजेस गाइज, सो पार्ट ऑफ दिस वन, ये लोकल डायलेक्ट थे गाइज, ओके, इसीलिए हम इनको बोलते हैं लोकल डायलेक्ट्स। सो डायलेक्ट्स आर ब्रॉड रेंज ऑफ सोशल एज वेल एज रीजनल वराइटीज। गाइज आंसर बिल्कुल ये वाला सही स्टेटमेंट है। अ डायलेक्ट डिस्क्राइब्स वेरिएशन नॉट ओनली एट द फोनोलॉजिकल लेवल बट ऑल्सो एट द लेवल ऑफ टेक्स्ट एंड सिंटेक्स। देखिए यहां पर गाइज अगर रीजनल वेराइटीज की कोई डिस्क्रिप्शन होता, सो इट मीन्स गाइज बोथ आर करेक्ट एंड आर इज करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ई, बट ऐसा कुछ नहीं है, दैट्स वाई गाइज करेक्ट आंसर इज बोथ ए एंड आर ट्रू बट नॉट करेक्ट एक्सप्लेनेशन। एक्सप्लेनेशन का गाइज मतलब होता है सिंपल, व्हाट डज एक्सप्लेनेशन मीन, मीन्स की जो पहली स्टेटमेंट है उसी को डिस्क्राइब किया गया हो गाइज अगले वाले स्टेटमेंट में, दैट इज व्हाट गाइज, ओके। या द नेक्स्ट वन क्वेश्चन इज फ्रॉम हूज वर्क डिड जॉन मिल्टन टेक द एपिग्राफ टू हिज एरोपैजिटिका। इट्स सोफोक्लीज, इट्स यूरिपिडीज, इट्स प्लेटो और मोर, गाइज थॉमस मोर, ओके। या सो नाउ यू मे चूज करेक्ट वन आंसर एंड हरी अप गाइज, कमेंट बॉक्स में जल्दी से लिखिए। वाओ प्रियांशी मैत्रिया, गाइज एडमिट कार्ड कब तक आएगा? गाइज मैं आपको बता दूं कि अगर आपको लगता है कि एडमिट कार्ड आएगा या फिर कुछ ऐसा लग रहा है, सो व्हाट आई थिंक गाइज अकॉर्डिंग टू मी, अगर आप मुझसे बात करें, सो अकॉर्डिंग टू मी गाइज मुझे लगता है कि पेपर आपका पोस्टपोन हो सकता है। यस गाइज व्हाट आई थिंक राइट नाउ कि पेपर पोस्टपोन हो सकता है, और इसके चांसेस गाइज कितने परसेंट है मैं आपको बता दूं, 95% और 99% जहां तक गाइज मेरे मेरा जहां तक मानना है, बट इट डजंट मीन कि आप लोग अपनी प्रिपरेशन नहीं करेंगे, बी रेडी, आप अपनी प्रिपरेशन में लगे रहो गाइज। द एपिग्राफ ऑफ एरोपैजिटिका गाइज, एरोपैजिटिका कब आया था? 1644। द एपिग्राफ ऑफ एरोपैजिटिका मिल्टन्स वर्क गाइज, ये मिल्टन का वर्क है एरोपैजिटिका, दैट हैज बीन टेकन फ्रॉम वेयर? सो इट हैज बीन टेकन फ्रॉम यूरिपिडीज। यूरिपिडीज ने एक प्ले लिखा गाइज द सप्लियंस, ओके, यस दी सप्लियंट्स, एंड दिस वन वर्क कंटेन्स फ्रीडम ऑफ स्पीच, ओके, यस दिस वन वर्क कंटेन्स फ्रीडम ऑफ स्पीच गाइज, ठीक है ना गाइज, यस गॉट इट, क्लियर है? या बट गाइज देखिए अपनी प्रिपरेशन पर कोई आपको इधर उधर नहीं करना, आप प्रिपरेशन कीजिए, अच्छी प्रिपरेशन कीजिए, पेपर जब होगा पेपर देख लेंगे हम लोग। नेक्स्ट वन गाइज, विच वन ऑफ द फॉलोइंग ऑब्जर्वेशन ऑफ लॉस्ट जनरेशन अ टर्म कॉइन बाई गर्ट्रूड स्टेन इज करेक्ट गाइज? तो चलिए जल्दी से आंसर कीजिएगा, वैसे आंसर गाइज आपके लिए दिया हुआ है, बट एनी वे नाउ यू मे चूज करेक्ट वन आंसर, क्योंकि ऑलरेडी आंसर दिया था और मैं आपको गाइज करेक्ट आंसर शो भी कर देता हूं। करेक्ट आंसर इज सेकेंड वन गाइज, लॉस्ट जनरेशन इज माई फेवरेट टर्म, जिसके बारे में मैं कई बार अपने स्टूडेंट्स को बोल देता हूं, यू ऑल आर लॉस्ट जनरेशन, ओके, यस। नाउ सी लॉस्ट जनरेशन, सो दिस इज द टर्म एसोसिएटेड विद हुम? सो द टर्म इज एसोसिएटेड विद गर्ट्रूड स्टाइन, ओके, गर्ट्रूड स्टाइन गाइज एक लेडी थी जिन्होंने इस टर्म को क्वाइन किया था बेसिकली, एंड दिस वन टर्म इज एसोसिएटेड विद अमेरिकन लिटरेचर गाइज। अदर फिगर्स जो इसके साथ एसोसिएटेड थे गाइज, अदर फिगर्स एसोसिएटेड विद लॉस्ट जनरेशन लाइक गर्ट्रूड स्टेन, अर्नेस्ट हेमिंगवे, एफ स्कॉट फिट्जेराल्ड एंड टी एस एलियट गाइज, सो दीज ऑल आर द फिगर्स, ओके, यस। और कहानी ना वो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है, ओके, यस बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है। गर्ट्रूड स्टाइन गाइज एक बार गई कहीं बाहर और उनकी कार खराब हो गई, कार खराब होने के बाद सी केम बैक इनटू अ गैरेज,
और गैरेज में एक यंग लड़का था, सुबह कोशिश कर रहा था बनाने की लेकिन बना ही नहीं पा रहा था। एट दैट टाइम गर्ट्रूड स्टाइन सेड, यू ऑल आर लॉस्ट जनरेशन गाइज, एंड फ्रॉम देयर यू कैन सी कि ये टर्म बहुत ज्यादा पॉपुलराइज्ड हो गया गाइज। एंड हियर लॉस्ट रिफर्स टू, ये जो लॉस्ट वर्ड यहां पर यूज किया गया है, इट मीन्स डिसओरिएंटेड, वंडरिंग एंड डायरेक्शनलेस। डिसओरिएंटेड, वंडरिंग एंड डायरेक्शनलेस गाइज, इसका मतलब होता है लॉस्ट जनरेशन वाले इस वर्ड का। गॉट इट ना गाइज? यस। सो गैरेज में जब वो नहीं बना पाया ना, तो उसको लॉस्ट जनरेशन कर दिया गर्ट्रूड स्टाइन ने, है ना। नेक्स्ट वन, विच टू ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट आर एप्लीकेबल टू द फेमिनिस्ट क्रिटिसिज्म? कौन से गई स्टेटमेंट्स हैं जो फेमिनिस्ट क्रिटिसिज्म पर अप्लाई किए जा सकते हैं? नाउ यू मे चूज करेक्ट वन आंसर गाइज, गो फॉर इट एंड चूज करेक्ट वन आंसर प्लीज। वाओ, ग्रेट गाइस, एंड यू ऑल आर डूइंग गुड जॉब। सो चलिए जल्दी से सेलेक्ट कर लीजिए हरी अब से। वाओ सचिन, वन डे वी विल क्वाइन टर्म गाइस। यस, गॉड ब्लेस यू, जरूर आप एक दिन क्वाइन करें। एंड यस, हु क्वाइन द टर्म? सचिन आंसर आएगा गाइस, अब पता नहीं कब आएगा। करेक्ट वन आंसर ऑफ दिस वन क्वेश्चन इज गाइज ए एंड डी। दिस इज करेक्ट वन आंसर, दिस वन ए एंड डी। सी, रिक्यूपरेट द फीमेल राइटर्स इग्नोर्ड बाय द कैनन। ओके, फुली इंडोर्स द सोशल कंस्ट्रक्शन ऑफ जेंडर, नहीं। एंड वैलोराइज द ट्रेडिशनल कैनन अनक्रिटिकली, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। मोस्टली रिजेक्ट द इसेंशलाइजिंग ऑफ मेल एंड फीमेल, ये गाइस काम किया जाता है। सो दीज आर द टू ऑप्शन की जो करेक्ट है। वॉट इज गाइस फेमिनिस्ट क्रिटिसिज्म? ओके, यस, वॉट इज फेमिनिस्ट क्रिटिसिज्म? सो देख लीजिए, कल भी गाइस सेम टाइम पर क्लास होगी, 9 PM ऑन द सेम यूट्यूब चैनल। ओके, सो कंसर्न विद द वेज इन विच लिटरेचर एंड अदर कल्चरल प्रोडक्शंस रिइंफोर्स और अंडरमाइन द इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, सोशल एंड साइकोलॉजिकल ऑपरेशन ऑफ वुमेन। गाइस टाइशन की ये वो है डेफिनेशन है फेमिनिस्ट क्रिटिसिज्म से रिलेटेड। गॉट इट ना गाइस? यस। नाउ द नेक्स्ट वन क्वेश्चन, सो हियर इज द नेक्स्ट वन क्वेश्चन फॉर यू। हे गाइस, नेक्स्ट वन, विच ऑफ द फॉलोइंग वर्क बाय हेनरी फील्डिंग बिगिंस एज अ पैरोडी ऑफ सैमुअल रिचार्डसन पामेला? टॉम जोन्स, डॉन कियोट, एमिलिया और जोसेफ एंड्रयूज। वाओ गाइस, ग्रेट। यस गाइस, यू हैव सिलेक्टेड करेक्ट वन आंसर एंड आई एम सो मच हैप्पी विद यू। करेक्ट वन आंसर इज यस, फोर्थ वन, इट्स जोसेफ एंड्रयूज। ओके, जोसेफ एंड्रयूज इज द करेक्ट वन आंसर गाइस। हेनरी फील्डिंग ने सैमुअल रिचार्डसन के पामेला को कहां पर गाइस पैरोडी किया है? सो पैरोडी अपीयर्स इन जोसेफ एंड्रयूज। ओके, क्योंकि इनका नाम वैसे पामेला, ANDREWS है। ओके गाइस, सो पामेला एंड्रयूज के एज अ ब्रदर जोसेफ एंड्रयूज को डिपिक्ट किया गया है गाइस। एंड द पर्पज बिहाइंड दिस पैरोडी इज नॉट टू यू नो ब्रिंग समथिंग फ्रूटफुल, बट गाइज रिडिक्यूलिंग इज द मेजर पर्पज की जहां पर इस पर्टिकुलर वर्क की यू नो गाइज एक एक पैटर्न दिखाया जा सके, क्योंकि गाइज पामेला का एक और टाइटल है वर्च्यू रिवॉर्डेड। ओके, यस, एंड वर्च्यू रिवॉर्डेड मीन्स गाइज की यहां पर एक कैरेक्टर है और वो पामेला का फायदा उठाना चाहता है, बट पामेला गाइज सी वॉज नॉट रेडी फॉर दैट एंड फाइनली सी वॉज रिवॉर्डेड विद मैरिज। ओके, सो दैट्स वाई गाइज कहा गया कि वर्च्यू रिवॉर्डेड, और इसी पर अटैक है जोसेफ एंड्रयूज बाई हेनरी फील्डिंग गाइज। गॉट इट ना? करेक्ट वन आंसर। यस गाइज, करेक्ट वन आंसर आई थिंक यू गॉट।
नेक्स्ट वन क्वेश्चन गाइज, विच मैच द पोएट विद द ओपनिंग लाइन ऑफ द पोएम गाइज. तो जल्दी से मैच कर लीजिए ओपनिंग लाइंस जो भी पोएम की हो. सो हरी अप गाइज, मैच प्लीज जल्दी से गाइज. शाली कॉलरिज कीट्स एंड वर्ड्सवर्थ. वैसे मुझे पता है गाइज आप सेलेक्ट कर लेंगे करेक्ट वन आंसर, और मुझे मैं गाइज जो मैंने इरेज किया वो इनकरेक्ट आंसर था. प्लीज सोचिएगा एक बार, दैट वॉज इनकरेक्ट वन ऑप्शन. ओके, तो इसीलिए करेक्ट ऑप्शन के लिए करेक्ट वाला चूज करिएगा. मेरे चक्कर में मत रहिए, मैं कुछ भी बिगाड़ सकता हूं और कुछ भी बना सकता हूं, मैं बहुत गड़बड़ आदमी. करेक्ट वन आंसर गाइज, मैच द पोएट विद द ओपनिंग लाइन. सो देखिए शाली गाइज है ना, शाली कॉलरिज कीट्स वर्ड्सवर्थ. ओके सो गाइज, करेक्ट वन आंसर इज बेसिकली यस फर्स्ट वन. ये गाइज करेक्ट वन आंसर है इसका, ये वाला ए टू थर्ड वन. सो शाली ओ वर्ड ओ लाइफ ओ टाइम. ओके, कॉलरिज की गाइज अगर मैं बात करूं, सो दिस इज व्हेन ट्रू लव बर्न्स डिजायर इज लव्स प्योर फ्लेम. ओके यस गाइज. देन कीट्स की अगर बात किया जाए गाइज, सो यस कीट्स आई क्राई योर मर्सी पिटी लव ए लव. सो एंड देन गाइज वर्ड्सवर्थ, द वर्ड इज टू मच विद अस. वैसे गाइज अगर हम वर्ड्सवर्थ को द वर्ड इज टू मच विद अस से मैच करें, डी टू सेकेंड वन, एक ही ऑप्शन से करेक्ट आंसर हम चूज कर सकते हैं. गॉट इट ना? यस, विद द हेल्प ऑफ ओनली एंड ओनली ऑप्शन वर्ड्सवर्थ, वर्ड इज टू मच विद अस. ओके, और अगर शाली के थर्ड को मैच किया जाए गाइज, सो ए टू थर्ड वन, ए टू थर्ड वन से गाइज मैच किया जाए, सो इससे भी हो जाता है, ए टू थर्ड वन से भी मैच हो जाता है फटाफट, नो प्रॉब्लम. शाली ओ वर्ड ओ लाइफ, यस, सो इससे भी मैच हो जाता है. बेसिकली गाइज आई क्राई योर मर्सी पिटी लव ए लव. सो गाइज एक पोयम है डिजायर करके जॉन कीट्स की. वैसे गाइज ये एक पोयम ही है, इसी पोयम का टाइटल ही है या, एंड दिस इज द डिजायर ऑफ जॉन कीट्स. वर्ड इज टू मच विद अस, तो गाइज इसी नाम की पोयम है वर्ड्सवर्थ की. एंड देयर इज अ पोयम अ लैमेंट बाय पीवे शैली की, जहां पर ये लाइंस आती हैं ओ वर्ड ओ लाइफ ओ टाइम. एंड देन गाइज ये एक पोयम है डिजायर बाय शमुल टेलर कॉलरिज, यू कैन सी. ओके गाइज, या दिस इज करेक्ट वन. नेक्स्ट वन इज गिवेन बिलो आर टू स्टेटमेंट्स गाइज. इट्स नॉट गिवेन बिलो आर टू स्टेटमेंट्स, वन इज लेबल्ड एज असर्शन एंड रीजन. सो ओनली एक्चुअल रिसर्च डेवलप्स रिसर्च स्किल. इंफॉर्मेशन इज डिस्क्रीट वेयर एज नॉलेज कंसिस्ट ऑफ नेटवर्क ऑफ कनेक्शंस. गाइज इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? नाउ यू मे चूज करेक्ट वन आंसर प्लीज. जल्दी जल्दी चूज करते चले तो ये आज आपका पेपर गाइज फिनिश हो जाएगा. हरी अब, ओके सो करेक्ट वन आंसर ऑन योर स्क्रीन गाइड. सो दिस इज करेक्ट वन आंसर, या करेक्ट आंसर इज गाइड सेकेंड वन. इट्स बोथ ए एंड आर आर ट्रू बट नॉट करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ए. मुझे लगता है कि जो आपका एग्जामिनर था उसको फेवरेट हो गया था क्या गाइज, कि वो यही वाला ऑप्शन एसर्शन और रीजन में देगा. मोस्ट ऑफ द टाइम गाइज बी ऑप्शन सही हो जाता है, बी सी गाइज ऐसे ही ऑप्शन ज्यादातर सही होते हैं, बट इट डजेंट मीन कि ए सही नहीं होता गाइज, ए भी सही होता है. सो करेक्ट वन आंसर, यस गाइज यू गॉट. ओके, या क्यों? क्योंकि देखिए ओनली एक्चुअल रिसर्च डेवलप्स रिसर्च स्किल, तो यहां पर रिसर्च और रिसर्च स्किल की बात हो रही है. बट गाइज इन दिस नेक्स्ट वन सेंटेंस दिस इज ऑल अबाउट इंफॉर्मेशन. सो इंफॉर्मेशन रिसर्च और रिसर्च स्किल का उससे रिलेशन नहीं बन सकता. अगर यहां पर रिसर्च स्किल्स को लेकर के बात होती रीजन में, सो आई थिंक गाइज कि दोनों करेक्ट हो जाते और एक्सप्लेनेशन भी करेक्ट हो जाता. नेक्स्ट वन, विच टू ऑफ द फॉलोइंग नॉवेल्स डील विद द थीम ऑफ अपाथिड. गाइज आपने एक चीज नोटिस की, आपके एग्जाम में गई जो 2019 दिसंबर का हुआ, यहां पर एक चीज बहुत कॉमन है.
विच टू ऑफ द फॉलोइंग गाइस, टू ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, टू ऑफ द फॉलोइंग पब्लिश्ड आफ्टर 1947, सो टू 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 वाली बात गाइस मुझे लग रहा है काफी अच्छे से चल रही है ना। यस, विच टू ऑफ द फॉलोइंग टू ऑप्शंस करेक्ट, ज्यादातर कुछ ऐसा ही एक पैटर्न चल रहा। तो देखिए जो एग्जामिनर है मुझे लग रहा है टू लवर है ना। यस, हे एवरीवन, जल्दी से प्लीज गाइस करेक्ट वन आंसर। वाओ, करेक्ट वन आंसर इज दिस वन, दिस इज करेक्ट वन आंसर गाइस, बी एंड सी। करेक्ट वन आंसर है ये बी एंड सी वाला गाइस। पर्पल हिबिस्कस, जुलाइस पीपल, क्राई द बिलोवेड कंट्री और द मिमिक मैन। गाइस यहां पर अगर मैं बात करूं, सो बी एंड सी, जुलाइस पीपल एंड क्राई द बिलोवेड, दीज आर द टू वर्क्स कि जो गाइज रेसियल डिस्क्रिमिनेशन वाली इस अपार्थेड के साथ डील होते हैं। अपार्थेड मींस गाइज वाज अ पॉलिटिकल एंड सोशल सिस्टम इन साउथ अफ्रीका ड्यूरिंग एरा ऑफ व्हाइट माइनॉरिटी रूल। इट रीइंफोर्स्ड रेसियल डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट नॉन व्हाइट्स गाइज। ओके, इसी को हम बोलते हैं अपार्थेड। ओके, याद रखिएगा गाइज। सो दीज आर द टू वर्क्स, वन इज जुलाइस पीपल, अनदर वन इज क्राई दी बिलवेड कंट्री। सो जिनमें आपको दोस्तों ये थीम मिल जाती है बेसिकली। व्हाट थीम गाइस? सो डिस्क्रिमिनेशन, रेसियल डिस्क्रिमिनेशन इज द मेजर थीम इन दीज टू वर्क्स बेसिकली गाइस। अगर आपने मिमिक मैन का नाम सुना होगा तो ये पोस्ट कॉलोनियल स्टडी से रिलेटेड है, बट यहां पर डिस्क्रिमिनेशन से ज्यादा गाइस किस चीज पर फोकस किया गया है? सो गाइज, डिस्क्रिमिनेशन से ज्यादा यहां पर कॉलोनाइजेशन पर फोकस किया गया है। द नेक्स्ट वन, हु मेड द रिमार्क, ग्रेट लिटरेचर इज सिंपली लैंग्वेज चार्ज्ड विद मीनिंग टू द अटमोस्ट पॉसिबल डिग्री। करेक्ट आंसर गाइज प्लीज जल्दी से चूज कीजिएगा, हरी अप करके प्लीज चूज करेक्ट वन आंसर, हरी अप। ग्रेट लिटरेचर इज सिंपली चार्ज्ड विद मीनिंग टू द अटमोस्ट पॉसिबल डिग्री। करेक्ट आंसर गाइस कौन सा है? यस, करेक्ट आंसर इज सेकेंड वन, एजरा पाउंड गाइस, है ना। यस, एजरा पाउंड इज करेक्ट वन आंसर इन दिस क्वेश्चन। बाकी गाइस देख लीजिए, जैसे एबीसी ऑफ रीडिंग इज अ बुक बाय एजरा पाउंड, जो गाइस 1934 में आई थी, और यहां पर ही ये स्टेटमेंट है, ऑल लिटरेचर इज एट बॉटम अ क्रिटिसिज्म ऑफ लाइफ। ये जो गाइस स्टेटमेंट है, वैसे ये तो मैथ्यू अर्नोल्ड का है जो लिटरेचर को लेकर के है, और ये वाला जो गाइस है ग्रेट लिटरेचर वाला, तो ये एजरा पाउंड के यहां से है, एबीसी ऑफ रीडिंग 1934 से गाइस। अब लिटरेचर को लेकर के गाइस देख लीजिए, बहुत सारे कमेंट्स यहां पर मैंने लिख दिए हैं, जैसे लिटरेचर इज न्यूज दैट स्टेज न्यूज, एजरा पाउंड। आई हैव नेवर रेड हाफ अ पेज ऑफ होमर विदाउट फाइंडिंग मेलोडिक इन्वेंशन गाइस, ये भी आपका यस पाउंड से ही है। फ्रॉम चॉसर, यू कैन लर्न व्हाट एवर कम ओवर इन टू द अर्लिएस्ट इंग्लिश दैट वन कैन रीड विदाउट अ डिक्शनरी। आर्टिस्ट आर एंटीना ऑफ द रेस एंड मैन कैन लर्न मोर अबाउट पोएट्री बाई रियली नोइंग एंड एग्जामिनिंग। सो गाइज, ये सारी डिफिनेशन जो लिटरेचर से एसोसिएटेड है और लिटरेचर पार्ट से है, सारी एजरा पाउंड की है। ओके गाइज, यस। और मैं आपको बता दूं गाइज, लिटरेचर एजरा पाउंड का काफी इंपॉर्टेंट रोल है। सो फॉर मॉडर्न एरा ही सेड मेक इट न्यू, है ना गाइज? यस, मेक इट न्यू, ये वाली बात आपने सुना होगा एजरा पाउंड को लेकर के, मेक इट न्यू, है ना गाइस? यस, या एजरा पाउंड से गाइस मोस्टली एक क्वेश्चन देखिए, जैसे या तो इनकी पोएम से आ जाता है, और कंट्रीब्यूशन ऑफ एजरा पाउंड एज एन एडिटर विद यू कैन से गाइस की जो एलियट है, और अगर और कोई क्वेश्चन आता है सो इमेजिज्म को लेकर के क्वेश्चन आ जाता है गाइस। सो पैटर्न चेंज होकर के एजरा पाउंड पर क्वेश्चन आते रहते हैं। यस, यू आर राइट, या गाइस, यस एजरा पाउंड, यस सचिन आप सही हैं। व्हाट इज द क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर ऑफ द अपीयरेंस ऑफ द फॉलोइंग प्री पीरियोडिकल्स गाइस?
अब जैसे आपके एग्जाम में गाइस इन ऐसे क्वेश्चंस आते ही रहते हैं गाइस, इसको सिंगल टी कंसीडर कर लीजिएगा, टैटलर। सो यस गाइस, टैटलर, स्पेक्टेटर, एग्जामिनर, रिफ्लेक्टर, इन सारे के बारे में मैंने बहुत अच्छे से ऑलरेडी गाइस आपको बताया था, है ना। यस 100% आपको पता होगा कि मैंने इनको रटवा दिया था, कि इन सबको याद रखिएगा बहुत अच्छे से गाइस, याद रखिएगा। यस, सो करेक्ट वन आंसर, हरी अप गाइस, ग्रेट एंड वंडरफुल रिस्पॉन्स, सारे स्टूडेंट्स बहुत अच्छे से रेडी हैं। करेक्ट आंसर है गाइस इसमें से थर्ड वन, ओके। यस, ए बी सी एंड डी गाइस, यही वाला करेक्ट क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है। कैसे गाइस आप मुझे बता सकते हैं कि कौन सा किस ईयर में आया था? यस 1709, 1711 एंड देन द एग्जामिनर एंड द रिफ्लेक्टर। सो गाइज, रिफ्लेक्टर का बताइए प्लीज, बाकी तो सब लोगों ने मुझे लगता है बता ही दिया होगा। ओके गाइज, सो हैव अ लुक एट दिस वन आंसर। देखिए गाइज, दिस इज दी स्पेक्टेटर 1711। देन गाइज रैम्बलर की अगर मैं बात करूं, सो रैम्बलर गाइज यस ये आया था 1750 से 52 के बीच में, और ये गाइज ये भी किसके साथ एसोसिएटेड है? So, ये जॉनसन के साथ, ये वाला रैम्बलर जॉनसन से एसोसिएटेड है। स्पेक्टेटर की अगर बात करें गाइड, सो एडिशन और स्टील के साथ एसोसिएटेड है। टैटलर गाइड 1709 है, यस 1709 रिचार्ड स्टील के साथ एसोसिएटेड है। एग्जामिनर की गाइड अगर बात करें, सो एग्जामिनर इज एसोसिएटेड विद ले हंट एंड जॉन हंट, और यहां पर गाइज एग्जामिनर में कीट्स की पोएम्स को पब्लिश किया गया था, कीट्स की कई सारी पोएम्स पब्लिश हुई थी। एंड रिफ्लेक्टर गाइज, सो दिस इज यू नो गाइज अपियर्ड इन 1884 गाइज, है ना। यस, और ये एसोसिएटेड है मिसिसिपी स्टेट यूनिवर्सिटी के साथ गाइज, ओके याद रखिएगा। सो दिस इज करेक्ट वन आंसर, और कितनी अच्छी इंफॉर्मेशन आपको एक ही गाइज पेज में मिल जाती है ना, रियली। और मैं आपको बता दूं गाइज, हर बार पीरियोडिकल से एक क्वेश्चन, एटलीस्ट वन क्वेश्चन विल बी देयर बेस्ड ऑन पीरियोडिकल्स, मैगजीन्स। सो इसीलिए स्पेक्टेटर, रैम्बलर, टैटलर, एग्जामिनर, रिफ्लेक्टर, है ना गाइज, और जैसे एडिनबर्ग रिव्यू, ब्लैकवुड मैगजीन, सो जितनी सारी गाइज मैगजीन्स एंड ऑल है, इनके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, नेक्स्ट वन इज विच टू ऑफ द फॉलोइंग प्लेज वर रिटन बाई थॉमस हेवुड। मैंने गाइज आपको बताया था कि इस वाले पेपर में विच टू बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। टू टू ऑफ द फॉलोइंग प्लेज वर रिटन बाई थॉमस हेवुड, गार्बोडक, द प्ले कॉल फोर पीस, द प्ले ऑफ द वेदर, द स्पैनिश ट्रेजेडी, और गाइज यस इसमें से अब आप राइट कॉम्बिनेशन को चूज कर लीजिए। या यस, अब तो सर पोस्ट कॉलोनियल से आते हैं, या हाफिजा रहमान पोस्ट कॉलोनियल से आते हैं, बट अभी भी टैटलर रैम्बलर का जो रोल है एग्जाम से वो इंपॉर्टेंट है और वो आएगा, आप खुद फील कीजिए। पिछले वाले एग्जाम में गाइज आपके था, और नहीं था तो अभी और अपकमिंग एग्जाम में जरूर होगा। टैटलर रैम्बलर कहीं नहीं जा सकते गाइज। करेक्ट वन आंसर ऑफ दिस वन क्वेश्चन इज गाइज थर्ड वन, और थर्ड ऑप्शन देखा आपने कितना ज्यादा करेक्ट है 2019 वाले में। बी एंड सी इज करेक्ट वन आंसर गाइज, दिस इज प्ले कॉल फोर बी एंड द प्ले ऑफ वेदर गाइज। ये दो वर्क है जो एसोसिएटेड है थॉमस हेवुड के साथ, और आपके एग्जाम में गाइज फोर पीज का मतलब क्या है? फोर पीज स्टैंड फॉर, सो गाइज ये वाला क्वेश्चन आ जाता है। सो याद रखिएगा, पार्टनर, पाल्मर एंड देन गाइज पोथेकोरी एंड पेडलर, सो पीपीपी, सो गाइज ये है पोथेकोरी एंड पेडलर, इन सब के बीच में गाइज डिस्कशन है। बेसिकली थॉमस हेवुड ने गाइज कुछ और वर्क भी लिखे, देखिए गाइज, जैसे अ वुमन किल विद काइंडनेस, है ना, एंड प्ले कॉल फोर पीस, द प्ले ऑफ वेदर कहा जाता है, 200 प्लस पेज लिखे, पेज प्लेज लिखा इन्होंने, है ना गाइज। यस, कांट प्रिडिक्ट व्हाट दे आर गोइंग टू आस्क, और कुछ भी पूछ सकते हैं और कभी भी रुला सकते हैं, बिल्कुल 100%, ये भी बात करेक्ट है सचिन। इसके लिए तो प्रडिक्शन करना मतलब समझ लीजिए, यस गाइस ग्रेट। या फोर बीज का जो रोल है वो भी पूछ लिया जाता है आपके लिए।
Who among the following are associated with the Jazz Age? Ernest Hemingway and Scott Fitzgerald and John Dos Passos. John Dos Passos and Sherwood Anderson. Ernest Hemingway and Sherwood Anderson. So गाइस चलिए जल्दी से करेक्ट आंसर को चूज कीजिए और करेक्ट आंसर को सेलेक्ट कर लीजिएगा गाइस. यस ग्रेट वंडरफुल एंड गुड गोइंग. सो करेक्ट वन आंसर ऑफ दिस वन क्वेश्चन इज गाइस फोर्थ वन. दिस इज अर्नेस्ट हेमिंगवे एंड शेरवुड एंडरसन. सो दीज टू आर एसोसिएटेड विद यस जैज एज गाइज. और बेसिकली जो जैज एज है ना, सो ये गाइज यू नो एसोसिएटेड विद मैनहट्टन. बेसिकली अमेरिकन यू नो गाइज मूवमेंट से एसोसिएटेड है न्यूयॉर्क सिटी एंड ऑल से. सो दिस इज द डिटेल गाइज जो 1920s and 1930s के टाइम पीरियड में काफी पॉपुलर थी. जैज एज क्रिएशन ऑफ जैज म्यूजिक डांस स्टाइल एंड ऑल गाइज. ओके यस. So, याद रखिएगा मैनहट्टन और न्यूयॉर्क एंड ऑल से एसोसिएटेड है जैज एज. गॉट इट. नेक्स्ट वन के लिए गाइस रेडी हो जाइए. विच ऑफ द फॉलोइंग सेट ऑफ कैरेक्टर इन चार्ल्स डिकेंस नॉवल इज इन राइट क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर गाइस. या राइट क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में चार्ल्स डिकेंस के कैरेक्टर कौन से हैं इसको चूज कर लीजिए गाइस फटाफट से. यस करेक्ट आंसर प्लीज. श्योर ऑप्शन सेलेक्ट करते करते हम एसएससी के एस्पिरेंट ना हो जाएं. अच्छा कोई बात नहीं है. ऑप्शन सेलेक्ट करते करते कोई एसएससी का नहीं हुआ और कोई यूजीसी नेट का भी नहीं हुआ गाइस. करेक्ट आंसर प्लीज हरी अप और लाइक भी कर दीजिएगा क्योंकि आप लोगों की दुआ और दया होना बहुत जरूरी है गाइस. सो एक एक लाइक मार्क कीजिएगा. सो 50 हो जाएंगे. 36 ऑलरेडी हो चुके हैं. बाकी मजे से पढ़ो. जिंदगी जब तक है तब तक पढ़ते रहो. उसके बाद जिंदगी खत्म. हम खत्म. कौन पढ़ेगा फिर. करेक्ट आंसर ऑफ दिस वन क्वेश्चन इज गाइज यस दिस इज नथानिएल विंकल. गाइज यहां पर देख लीजिए करेक्ट वन आंसर है ये वाला आपके लिए प्लीज. और जल्दी से मुझे इस पर क्लिक करना होगा. दिस इज विंकल एंड मिसेस मन डेविड कॉपरफील्ड एंड मिस्टर बाउंडबी. अब आप गाइज कहेंगे कि सर आपने आंसर क्यों नहीं अच्छे से बताया डिटेल में करके. सो गाइज माई आंसर इज कि यार कभी कभी आप लोग भी सर्च कर लिया करो. मैं तो ऑलरेडी बहुत बार सर्च कर चुका हूं. आप भी एक बार सर्च करके और यहां पर लिख लीजिएगा. विंकल इज अ कैरेक्टर इन थॉमस मिसेस मन इज अ कैरेक्टर इन डेविड कॉपरफील्ड इज अ कैरेक्टर इन मिस्टर बाउंडबी इज अ कैरेक्टर इन. सो बिल्कुल गाइज है ना. यस. नेक्स्ट वन इज इन विच ऑफ द फॉलोइंग एसेज डिड चार्ल्स लैम फर्स्ट यूज द सूडोनेम और पर्सोना एलिया. गाइज कौन सा वर्क है चार्ल्स लैम का कि जहां पर गाइज यू नो इन्होंने पहली बार अपना सूडो नेम यूज किया था. एलिया नाम था इनका गाइज. सूडो नेम यानी कि फेक नेम. तो कहां पर था गाइज जल्दी से बताइएगा प्लीज. करेक्ट वन आंसर गाइज यस साउथ सी हाउस गाइज करेक्ट आंसर है. यस. सो एसेज ऑफ इलिया इनके पहले आए थे 1823 में. सेकेंड टाइम आए थे 1833 में. और गाइस जो चार्ल्स लैम है वो ह्यूमर प्लस पैथोस के लिए जाने जाते हैं. एंड गाइस इनके जो एसेज हैं बायोग्राफिकल एलिमेंट्स के साथ आपको मिलेंगे. अनादर वन थिंग गाइस अपनी यू नो अपनी सिस्टर को कजिन ब्रिगेट करके इन्होंने डिपिक्ट किया है. फादर को गाइस लॉवेल करके डिपिक्ट किया है. एलिया नाम जो है गाइस कहां से लिया था. सो एलिया नेम लिया था इन्होंने इटालियन क्लर्क से हु यूज्ड टू वर्क इन साउथ सी हाउस. ओके यस. सो एलिया इनका सूडो नेम है. बहुत सारी चीजें एक ही बार में आप जान गए. और अगर आप जान गए हैं सो हिट कीजिए लाइक और मजे से पढ़िए नेक्स्ट वन क्वेश्चन के साथ गाइस. Which two principal kinds of melancholy are postponed by Robert Burton in volume 3rd of Anatomy of Melancholy? Love, religious, morbid or psychic guys? So please देख लीजिए. Two guys बहुत important है. Which two principal kinds of melancholy are proposed by Robert Burton in volume 3rd of Anatomy of Melancholy guys? Volume 3rd में
एनाटॉमी ऑफ मेलंकली में कौन कौन सी गाइस मेलंकली की बात की है रॉबर्ट बर्टन ने? करेक्ट वन आंसर जल्दी से प्लीज, जल्दी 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 जल्दी। यस, अरे मैंने लाइक कर दिया, बहुत सारे लोगों ने तो नहीं किया ना, 49 है, बट स्टिल गाइस लाइक है आपके 39, तो इसका मतलब 10 लोग ऐसे हैं, 10 से 11 लोग जिन लोगों को कोई फर्क ही नहीं पड़ता। अरे भाइयों, आपको भी एक दिन फर्क पड़ेगा जब आप YouTube पे पढ़ाएंगे और मैं आपकी क्लास देख रहा हूं, है? यस गाइस, करेक्ट वन आंसर ऑफ दिस वन क्वेश्चन इज यस, लव एंड रिलीजियस। गाइस दिस इज करेक्ट वन आंसर, लव एंड रिलीजियस। बेसिकली एनाटॉमी ऑफ मेलंकली जो वर्क है ये किसने लिखा है? रॉबर्ट बर्टन ने गाइस, ओके। और यहां पर बात क्या की है रॉबर्ट बर्टन ने गाइस, सो काइंड ऑफ यू नो डिप्रेशन का डिस्कशन किया है, ओके गाइस। यस, डिप्रेशन का डिस्कशन किया है इस पर्टिकुलर वर्क में, और अर्लीस्ट वर्क कंसीडर करते हैं हम इसे डिप्रेशन टाइप के सब्जेक्ट के साथ। विच कल्चरल एनालिस्ट हैज कंबाइंड द स्टडी ऑफ डिफरेंट डाइमेंशंस ऑफ यूथ कल्चर विद कमेंट्री ऑन डेवलपमेंट्स इन कल्चरल थियोरी एंड पॉलिटिक्स? तो गाइस जल्दी से करेक्ट कीजिएगा आंसर और जल्दी से सेलेक्ट कीजिएगा, सेलेक्ट करने के बाद फिर आप मुझे बताइए कि यस सर दिस इज करेक्ट वन आंसर, क्योंकि गाइस मुझे बहुत जानना जरूरी है, बहुत ही अच्छे से गाइस जानना जरूरी है कि करेक्ट आंसर कौन सा है भाई। तो और जब मुझे पता चल जाएगा कि यस दिस इज करेक्ट वन आंसर तो बिल्कुल गाइस चलेगा, ओके। हरी अप गाइस, करेक्ट वन आंसर। सो करेक्ट वन आंसर ऑफ दिस वन क्वेश्चन इज, व्हाट इज करेक्ट वन आंसर? करेक्ट आंसर इज फर्स्ट वन, इट्स गाइस एंजेला मैकरोबी, एंजेला मैकरोबी। सो दिस इज करेक्ट वन आंसर गाइस, ठीक है ना? यस, एंजेला मैकरोबी, यही वाला करेक्ट आंसर है अगर आपको गाइस पता चल रहा है तो। और बाय द वे नहीं पता चल रहा, सो दैट्स ग्रेट, रियली ग्रेट, वंडरफुल गाइस, है ना, एंजेला मैकरोबी। द नेक्स्ट वन क्वेश्चन इज, विच ऑफ द फॉलोइंग डिस्क्राइब्स फुकॉल्स व्यूज ऑन नॉलेज? हे गाइस हरी अप, प्लीज चूज कीजिए, मिशेल फुको से ये क्वेश्चन है और ज्यादा दूर से नहीं है गाइस, बस मिशेल फुको से ही है, बस यही याद रख लीजिए। करेक्ट वन आंसर प्लीज। करेक्ट वन आंसर ऑफ दिस वन क्वेश्चन गाइज, या करेक्ट वन आंसर गाइज जल्दी से चूज कीजिए। करेक्ट आंसर इज थर्ड वन, नॉलेज इज नॉट प्योर और न्यूट्रल बट इज ऑलवेज फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू। दिस इज करेक्ट वन आंसर गाइज, थर्ड इज करेक्ट वन आंसर, नॉलेज इज नॉट प्योर और न्यूट्रल बट इट्स ऑलवेज फ्रॉम अ पॉइंट ऑफ व्यू गाइस, क्योंकि इन्होंने कहा था फूको ने, अंडरस्टैंडिंग पावर इज बेस्ड ऑन नॉलेज एंड मेक्स यूज ऑफ नॉलेज, ऑन द अदर हैंड पावर रिप्रोड्यूसेस नॉलेज बाई शेपिंग इट अकॉर्डिंग्स गाइस, ठीक है गाइस? यस, नाउ गाइज नेक्स्ट वन क्वेश्चन। सो नेक्स्ट वन इज, होम इज सो सैड, होम इज सो सैड गाइज, वाई इज द होम सैड गाइज? दिस इज द पैसेज, और पैसेज के थ्रू जाइए फिर करेक्ट आंसर चूज कीजिए प्लीज। ये पैसेज बेस्ड क्वेश्चन है, मुझे लग रहा है एक क्लास इनके लिए लेना पड़ेगा, मुझे पैसेज बेस्ड क्वेश्चन के लिए एक क्लास में सोच रहा था कि अलग से प्लान करके ले लूं आपके लिए, है ना? यस, सारे गाइज पैसेज बेस्ड क्वेश्चन है, ऑल द क्वेश्चंस आर पैसेज बेस्ड क्वेश्चन नाउ, ओके। या सो यू मे चूज करेक्ट वन आंसर एंड लेट मी चेक कि कोई आंसर कर रहा है मेरे लिए या नहीं प्लीज। काहे के लिए स्क्रीनशॉट ले रही है? ये तो 2019 का पेपर है, मैं कहाँ चला जाऊं, स्क्रीन से सीधे बाहर चला जाऊं? अरे रहने दीजिए यार, आप लोग मतलब मान गए गाइस।
करेक्ट वन आंसर ऑफ दिस वन क्वेश्चन इज बिकॉज ही वॉज वेटेड इन वेन. ओके गाइस, यस ये वाला है करेक्ट आंसर. अब कैसे, होम इज शोशेड, इट इज स्टेज एट, इट वॉज लेफ्ट सेव्ड टू द कंफर्ट ऑफ द लास्ट टू गो एज इफ टू विन देम बैक इंस्टीड बेयरफुट, यस bereft of anyone to please, it withered so having no heart to put aside the death and turn again to what is started as a joyous shot at how things are to be. Long fallen wide, you can see how it was. Look at the picture and the cutery. The music is the piano stool that waits. So guys, why is home shared? Because guys, it has waited in vain. Agar aap is pure completely passage ko lekar ke aayenge iska meaning, so then you will find. Okay guys, yes. Aur ek kaam kijiyega guys, main iske liye main soch raha hu ki ek main plan karke ek alag se class leke aaunga passage wali ke liye, theek hai na? So passage वाले questions को थोड़ा सा यहाँ पर explore करेंगे क्योंकि sorry guys वो करेंगे skip करेंगे क्योंकि बहुत time लेगा ये, इसीलिए guys मैं आपके लिए एक single class लेकर के आऊंगा passage based question की और जल्दी ही वो class आपके लिए होगी. next day guys हम मिलेंगे 10 PM, okay 10 PM sorry 9 PM guys इसी platform पर, sorry guys it's not 10 it's 9 9 PM guys next day मैं मिलूंगा इसी वाले platform पर every Friday और Saturday. okay guys Friday और Saturday दो दिन guys आपकी classes होती है यहाँ पर. और कल जो guys class होगी तो कल Unacademy पर भी एक free special class होगी, है ना, Unacademy free special class भी होगी यहाँ पर भी होगी. so दोनों जगह पर guys आपके लिए free special classes होंगी और Unacademy एप्लीकेशन पर भी. तो Unacademy एप्लीकेशन के लिए गाइज मैंने ऑलरेडी आपको बताया था, यस इंस्टॉल करके आप मुझे वहां पर लाइव ज्वाइन कर सकते हैं गाइज. सिंपली Unacademy एप्लीकेशन इंस्टॉल करो और यस फ्री स्पेशल क्लासेस आप मेरी वॉच कर सकते हैं. ओके गाइज, सो बस इस क्लास के लिए इतना ही और प्लीज इसमें जरूर इनरोल कीजिएगा गाइज Unacademy एक्सेलरेट प्रोग्राम में. पेड क्लासेस चाहिए, सो गाइज राजवीर लाइव दिस इज कोड, इस कोड को यूज करके गाइज 10% डिस्काउंट के साथ हमारे Unacademy कोर्सेज आप परचेज कर सकते हैं. एंड हाउ टू बाई पेड कोर्सेज, सो गाइज इस वाले वीडियो के को चेक कीजिएगा, इसका डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए गाइज, एंड ऑन डिस्क्रिप्शन यू विल फाइंड एवरीथिंग. और एक्सेलरेट प्रोग्राम का भी जो लिंक है वो गाइज लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है. ओके एंड गाइज नीड मोर 6 मोर लाइक्स, बस गाइज ज्यादा नहीं 6 और लाइक्स जल्दी से कीजिए और हो जाएंगे 50. ओके गाइज बाय एंड टेक केयर और फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार और आप इंजॉय कीजिए. से लेट्स क्रैक इट विद Unacademy, लेट्स क्रैक इट विद AKS राजवीर, और आप गाइज अपनी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से करते रहिए. गुड लक. नेक्स्ट डे गाइज सेम टाइमिंग Unacademy एप्लीकेशन पर भी मिलेगी और यहां पर भी. सो Unacademy एप्लीकेशन के लिए गाइज टाइमिंग क्या होगी वो मैं आपको जल्दी ही आपके साथ लिंक शेयर करता हूं. बाय गाइज एंड टेक केयर.